दोस्तों ये तीनों दोस्त कुछ खाते हुए आ रहे होते हैं, तो अभी ने एक सुंदर लड़की के आती हुई दिखती है, जिसे देख के ये लोग बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं और उसके पास चले जाते हैं और लड़की से पूछते हैं तुम किसके घर आई हो। तो लड़की कहती है मैं अपने दादी के घर आई हूँ। ये सुन के लड़के बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं और लड़की का बैग उठा लेते हैं और उसके साथ साथ चलने लगते हैं। वो तीनों लड़के मिलके लड़की को रानी की तरह ट्रीट करते हैं, उसे कोई भी काम करने नहीं देते हैं। एक दिन जब लड़के लड़के के साथ मिलके खाना खा रहे होते हैं, तभी वहाँ पे एक कार आके रुकती है। तो फिर एक लड़का पूछता है ये कौन है। तो लड़की कहती है ये मेरा पति है। ये सुन के लड़कों का होश ही उड़ जाता है।